ट्रैक्टर एक्सीडेंट पार्ट 5। और कमजोर दिल वाले पहले वीडियो से दूर रहे क्योंकि लास्ट वाले एक्सीडेंट में कई लोगों की जान चली गई, जिसे देखकर दिल सहम जाता है। नंबर 1, देखो यहाँ महिंद्रा ट्रैक्टर का अचानक से बैलेंस बिगड़ जाता है और वह दीवार में जाकर टकरा जाता है और पावर स्टीयरिंग ना होने के कारण ड्राइवर का हाथ टूट जाता है। नंबर 2, नेक्स्ट वीडियो आती है सोनालिका की, जो ऊंचाई से अचानक से डिसबैलेंस हो जाता है और पलट जाता है और ट्रैक्टर का सारा भार ड्राइवर के ऊपर आ जाता है, जिस कारण उसकी मौके पर मौत हो जाती है। और लास्ट वाला सबसे खतरनाक एक्सीडेंट देखने से पहले अपने चैनल पर ट्रैक्टर की लॉन्ग वीडियोस आने लगी है, तो जाओ और उन्हें भी देखो। नंबर 1 पर आती है पंजाब की ये वीडियो, जिसमें ट्रैक्टर रेस के दौरान ट्रैक्टर